अमेजोन से प्रोडक्ट आया मैक मिनी के लिए। अमेजोन में मैं एक हफ्ता पहले कीबोर्ड ऑर्डर दिया था, तो आज आया डिलीवरी। तो इसको अनबॉक्सिंग करके देखते हैं। मैंने न्यू मैक लिया था, तो मैक के लिए तो स्पेशल कीबोर्ड चाहिए आपको। मेरे पास तो नॉर्मल विंडोज़ लैपटॉप का कीबोर्ड था, इसलिए ये ऑर्डर दिया। ये 2800 ऐसा कुछ लिया है प्राइस। लॉगिटेक का है। ये इनवॉइस है। वेट अच्छा है, लेकिन पैकेट देख के लग रहा है ये कुछ दिन पड़ा हुआ था। ये मॉडल नंबर है K580 लॉगिटेक स्लिम मल्टी डिवाइस K580 स्लिम मल्टी डिवाइस K580 लॉगिटेक। 5000 प्राइस लिखा हुआ है, ठीक है, लेकिन मेरे को 2800 लिया है, डिस्काउंट दिया। ये इसमें ब्लूटूथ मेनली कनेक्टिविटी है, ब्लूटूथ से कनेक्ट होगा। इसमें कुछ दिया है मैनुअल जैसा, कैसे इसको ऑपरेट करना है, सेटिंग करना है। इसको रख देता हूँ। अभी देखिए ये एप्पल का प्रोडक्ट जैसे, ये देखो ये है हमारा कीबोर्ड। इसमें आप क्या कर सकते हैं, ये एक फ़ोन रख सकता है, फ़ोन रख के यूज़ कर सकते हैं, तो अच्छा ही लग रहा है। देखिए इसमें ऑन ऑफ का ऑप्शन है, इसमें ऑन ऑफ का ऑप्शन है, ठीक है। ये अभी देखो ब्लिंकिंग कर रहा है, देखिए ये ब्लिंकिंग कर रहा है, पता नहीं क्यों। ये मैक मेरे आसपास है इसलिए ये ऑन है, अभी ये ऑफ हो गया। जब मैं ऑन करूँगा ये ब्लिंकिंग करेगा, पेयर हो जाएगा तब ब्लिंकिंग बंद हो जाएगा। तो अभी फिर ऑफ कर दिया, ठीक है। तो इसके साथ एक ब्लूटूथ डोंगल देना चाहिए था, लेकिन डोंगल तो नहीं दिया। इसके अंदर जस्ट एक मैनुअल वगैरह है, डॉक्यूमेंट्स, और कुछ नहीं। ये ब्लूटूथ से ही काम करेगा आपका डोंगल, ब्लूटूथ डोंगल दिया नहीं है। अगर आपके सिस्टम में ब्लूटूथ नहीं है तो अब काम नहीं करेगा, आपको डोंगल एक्स्ट्रा खरीदना पड़ेगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। मैं यूज़ करके बताऊंगा कैसा है, लेकिन ये प्रोडक्ट बहुत भारी लग रहा है, बहुत हेवी वेट, ठीक है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कर देना। थैंक यू।